अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। इस वक्त मैं हूँ ज़बरदस्त सा कुल्फ़ा फ़ालूदा खाने की तैयारी कर रही हूँ और ये कुल्फ़ा फ़ालूदा आपको मिल सकता है हलीम घर से। प्राइस है इसकी भाई 300 में स्मॉल एंड 350 में लार्ज और ये बड़ा मिलीशियस सा नज़र आ रहा होगा। काफ़ी सारी लेयर्स हैं, मैं आपको ट्राई करके बताती हूँ ये कैसा होगा। Kulfa Faluda was yummy but heavy as well. If you have liked my video, then don't forget to subscribe my channel.